Bismillahirrahmanirrahim. My name is Dr. Zafar Farooqui, Assistant Professor, Department of Zoology, Government Degree Boys College, KMC-Stores, Nishtar. Today my topic is from Section 1, Functional Biology of Second Year Biology Book. Chapter 4, Reproduction. Today we will discuss reproduction, page 91 to 123. 4.9 Asexual Reproduction, page 107 to 108. Asexual Reproduction. This is a primitive method of reproduction by which a new organism is formed from just one parent. Not both the parents are not involved. There is no sex involved in the reproduction. One parent, just one parent. Without the participation of mate, no mating. No mating. Gametes. No gamete formation or fertilization. The offspring produced by this method is the exact copy of their parent, exact copy, the true copy, and thus identical to their parents, and no variation are seen. Because no variation are seen, because all the offspring are identical to their parent, from their parents, one divided into two, simple. Asexual, no sexes are involved, asexual reproduction. No mating, no gametes or no fertilization, nothing happened. Asexual reproduction. Asexual reproduction. Budding. Today we will discuss budding. What is budding? Budding, in this process, small outgrowth develops on some part of the parent's body. Outgrowth एक outgrowth बन जाती है and it's called a bud, bud बना देते हैं. Outgrowth जो होती है body से बाहर की जाने पे एक outgrowth होती है. Development of different types of cells, एक outgrowth बन जाती. The bud start growing and when all specialized cells, जितने भी cells होते हैं, tissues are formed, बन जाते हैं उसमें cells बन जाते हैं. It now looks like a small individual. वहीं पेरेंट्स बॉडी के अंदर ही एक छोटा सा अपने पेरेंट्स जैसा इंडिविजुअल लगने लग जाता है. विच ब्रेक्स ऑफ, वो बड ब्रेक्स ऑफ फ्रॉम द पेरेंट बॉडी और किसी हार्ड सबस्ट्रेटम पे चला जाता है और वहां पर ग्रो करना शुरू हो जाता है. एग्जैक्ट कॉपी ऑफ द पेरेंट बन जाता है ये बड. इट्स आउट ग्रोथ फ्रॉम द बॉडी. द बड स्टार्ट एन इंडिपेंडेंट लाइफ और वो बड ग्रो होके नया इंडिविजुअल बन जाता है, ग्रो अडल्ट साइज में हो जाता है. बडिंग इज कॉमन. Budding is common in sponges, hydras and corals. Budding in sponges. By this method, the number of individuals in the colony may increase or new colonies may be formed. New colonies ban jati. An outgrowth from the sponge body ball may arise either at the base, se banega, or near attach end to form bud. Attach end, jahan se wo attach hai, bud banna shuru ho jayega uski body ke. This bud is the result of bulging of pinacoderm to receive numerous archaeocytes collected at the internal surface of the body wall. The bud so formed grows in size, breaks off an osculum at its free distal end, and thus becomes an individual. वहाँ से टूट के किसी hard substratum पे गिर जाएगा. It either remains attached to the parents, या तो parents के attached रहता है. Normally bud टूट के गिर जाता है hard substratum में parents के करीब और grow कर जाता है new individual में. This is known as budding. Budding in sponges, asexual reproduction in sponge, phylum Porifera. Asexual reproduction in sponges occur by budding. Outgrowth begins to grow. यहाँ देखिए एक जगह ये sponge है. ये एक आउटग्रोथ बननी शुरू हुई, देखिए ग्रो कर रही कर रही, इंडिविजुअल जैसा लग रहा है, छोटा सा है, ये टूट के गिर जाएगा, टूट के सबस्ट्रेटम पे गिरेगा किसी हार्ड सबस्ट्रेटम पे, रॉक वगैरह पे, बट ब्रेक्स ऑफ एंड अटैच टू अ न्यू सरफेस, हार्ड सबस्ट्रेटम पे गिरेगा और ग्रो करने शुरू कर देगा इंडिविजुअल. इसमें उस तमाम किस्म के सेल, तमाम सेल्स होते जो एक इस स्पंज के अंदर सेल है. द
तारे के सेल ये ग्रो करना शुरू हो जाते हैं. दिस इज नोन एज बडिंग. बडिंग एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन स्पंजेस. आउटग्रोथ बिगिंस टू ग्रो एट द बेस. लेकिन यहां से बेस से बननी शुरू हो गई. बट कंटिन्यूस टू ग्रो. ग्रो करना शुरू करते हैं. इंडिविजुअल जैसा लग रहा है कि इंडिविजुअल जैसा लग रहा है छोटा. बट ब्रेक ऑफ. ब्रेक्स ऑफ टूट के गिरेगा हार्ड सबस्ट्रेटम पर ग्रो कर जाएगा. बडिंग इन स्पंजेस एसेक्सुअल. बडिंग इन हाइड्रा. हाइड्रा में कैसे होती है. ऑर्गेनिज्म सच एज हाइड्रा यूज रीजनरेटिव सेल्स फॉर रिप्रोडक्शन इन द प्रोसेस ऑफ बडिंग. इन हाइड्रा बड डेवलप्स एज एन आउटग्रोथ ड्यू टू रिपीटिव सेल डिवीजन. रिपीटेड सेल डिवीजन एट वन स्पेसिफिक साइट. एक स्पेसिफिक साइट पर हाइड्रा के रिपीटेड डिवीजन होती है. वही बडिंग बनना शुरू होते. सेल डिवाइड होना शुरू हो जाती है. एक साइड पर होते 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 वो बड बना लेंगे. सेल डिवाइड होते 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 एक बड बना लेंगे. बड सारे के सेल मौजूद होंगे. दीज बर्ड्स डेवलप्ड इनटू अ टाइनी इंडिविजुअल. वो बर्ड जो है ना टाइनी इंडिविजुअल बनेंगे. पेरेंट जैसा लगेगा. एंड व्हेन फुल्ली मैच्योर थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा. डिटैच अलहदा हो जाएगा. डिटैच फ्रॉम द पेरेंट्स. पेरेंट्स बॉडी से डिटैच हो जाएगा. एंड बिकम्स अ न्यू इंडिविजुअल. और ग्रो कर जाएगा किसी हार्ड सब्सट्रेट पे ग्रो कर जाएगा. बडिंग इन हाइड्रा. बडिंग इन हाइड्रा. दिस पिक्चर शोज. देखें बडिंग इन दिस हाइड्रा. पेरेंट हाइड्रा. यहां से देखें आउटग्रो शुरू होगी. इसमें तमाम किस्म की जो सेल हाइड्रा के अंदर मौजूद है वो सारे के सेल यहां मौजूद है. यहां सारे सेल मौजूद होंगे. ये नया हाइड्रा बन गया. देखिए बॉडी पेरेंट बॉडी के साथ से नया हाइड्रा बन गया. ग्रो कर गया. ग्रो कर रहा है. इस तरह से ग्रो कर रहा है. लेकिन बाद में थोड़ा टूट के हार्ड सबस्ट्रेटम पे गिरेगा. न्यू हाइड्रा सेपरेट फ्रॉम द पेरेंट बॉडी एंड डिटैच इटसेल्फ फ्रॉम द पेरेंट बॉडी और अटैच टू हार्ड सबस्ट्रेटम पे ग्रो को रख जाएगा और ग्रो कर जाएगा. दिस इज बडिंग इन हाइड्रा. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. दिस शोज द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. बडिंग थ्रू बडिंग इन हाइड्रा. ऑर्गेनिज्म सच एज हाइड्रा यूज रीजनरेटिव सेल्स फॉर रिप्रोडक्शन. अभी मैंने जिक्र किया. ये नोट्स बनाने के लिए पॉइंट आप लिख लीजिएगा. बडिंग इन हाइड्रा. बडिंग इन कोरल्स. कोरल्स कैसे हो रही. कोरल्स रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली बाय बडिंग और फ्रेगमेंटेशन. फ्रेगमेंटेशन भी कहते हैं बडिंग और या फ्रेगमेंटेशन. थ्रू बडिंग न्यू पॉलिप्स. पॉलिप्स फॉर्म विच इज सेसाइल फॉर्म. एक जगह फिक्स रहते हैं पॉलिप. बट ऑफ फ्रॉम द पेरेंट एक नया पॉलिप बनेगा. दे आर पॉलिप्स फॉर्म. एक नया पॉलिप बनेगा छोटा सा पॉलिप टू फॉर्म न्यू कॉलोनी. उससे पर नई कॉलोनीज बन जाएंगी. वंस अटैच दे मेटामॉर्फोस इनटू अ कोरल पॉलिप. एक कोरल पॉलिप बनेगा एंड बिगिंस टू ग्रो डिवाइडिंग इन हाफ. एज मोर एंड मोर पॉलिप्स आर एडेड अ कोरल कॉलोनी. मतलब मजीद पोरल्स छोटे छोटे पोरल्स और बन जाएंगे बड होते होते. बड स्मॉल बड पॉलिप्स बनते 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 वो कॉलोनीज बन जाएंगे. दिस नोन इज बडिंग इन कोरल्स. बडिंग इन कोरल. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रोपेगेट सक्सेसफुली जीनोटाइप पॉलिप्स विद इन अ कोरल हेड थ्रू बडिंग एंड फ्रेगमेंटेशन. इन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन न्यू क्लोनल पॉलिप्स बड. क्लोनल पॉलिप बड और फ्रेगमेंट ऑफ फ्रॉम देयर पेरेंट्स पॉलिप. पेरेंट्स पॉलिप से जो पॉलिप बने हुए जो छोटे छोटे वो बड ऑफ हो जाएंगे अलहदा हो जाएंगे. इन ऑर्डर टू एक्सपेंड करंट कॉलोनीज और बिगिन न्यू वंस. नई कॉलोनी बना लेंगे या उसी कॉलोनी को एक्सपेंड करेंगे. वही जो पॉलिप बन बन के इसी कॉलोनीज को एक्सपेंड करेंगे या नई कॉलोनी बना देंगे हार्ड सबस्ट्रेट में अतराफ में. पेरेंट्स पॉलिप्स के साथ ही पेरेंट पॉलिप्स के साथ ही ग्रो कर जाएंगे. बड्स ये देखिए बडिंग कॉलोनी. ये पेरेंट कॉलोनी यहां से देखिए एक बर्ड की आउटग्रोथ हो रही है. आउटग्रोथ इसी कॉलोनियल फॉर्म से बर्ड का है. आउटग्रोथ हो रही है. पॉलिप नया पॉलिप ग्रो करना शुरू हो गया. पेरेंट जैसा बहुत सारे ये ग्रो करना शुरू हो गया. या तो इसी पेरेंट कॉलोनी इसके साथ ही रहेगा यानी कि ये कॉलोनियल फॉर्म में होता है. या फिर ये टूट के अगर गिरेगा इंडिविजुअल कहीं हार्ड सब्सिस्टेंस से करीब बनेगा नई कॉलोनीज बना लेगा ग्रो करेगा वो फिर बडिंग वो होके नई कॉलोनी बना लेगा. ये पॉलिप. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. बडिंग इन्वॉल्व स्प्रिटिंग अ बेबी पॉलिप. लेकिन दिस अ बेबी पॉलिप. स्प्रिटिंग ऑफ अ बेबी पॉलिप फ्रॉम एन एडल्ट पॉलिप. दिस एडल्ट
दिस एडल्ट कॉलोनी पॉलिप, वन कॉलोनी दिखाई बड हुआ, ये बड हुआ. एज अ न्यू पॉलिप ग्रोज इट बिगिंस टू फॉर्म बॉडी पार्ट्स, फिर ग्रो करना शुरू हो गया. टो बिगिंस टू फॉर्म बॉडी पार्ट्स, फिर ये देख इसके साथ ही बॉडी पार्ट एक बन गया है, ये कॉलोनियल कॉलोनियल सूरत अख्तियार कर लेगा. द डिस्टेंस बिटवीन द टू पॉलिप्स ग्रोज, यानी कि अगर ये टूट के अलग गिरेगा तो डिस्टेंस में दरमियान फासला होता जाएगा और एक कॉलोनी, ये तो कॉलोनीज की सूरत में रहेंगे, ये बड ऑफ होके अलग भी टूटेगा तो ये इंडिविजुअल अपनी नई कॉलोनियां बना लेगा, एक से दो, दो से तीन, इसी तरह बडिंग की सूरत में, बडिंग की सूरत में. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, बडिंग इन्वॉल्व्स द फॉर्मेशन ऑफ अ डॉटर पॉलिप्स फ्रॉम अ पेरेंट पॉलिप. डॉटर पॉलिप्स फ्रॉम अ पेरेंट पॉलिप. दिस इज अ पेरेंट पॉलिप, यहां डॉटर पॉलिप बनेंगे, ये बन गए, बहुत सारे पॉलिप्स बन जाएंगे. एक और डायग्राम दे, एसेक्सुअल बडिंग ऑफ पॉलिप्स विद इन कॉलोनी फोर्टिफाइड एग्जिस्टिंग कॉलोनी, यानी कि ये ग्रो करेगी, ये फर्स्ट करेंगे कॉलोनी, ये बड बन के करके ये कॉलोनी बन गए, ये बहुत सारी कॉलोनी पूरी सूरत में बन गए. ये बडिंग की सूरत हुआ, एक बड टूट के गिरा तो इसने पूरी कॉलोनी बना ली, देखिए पूरी कॉलोनी बना ली बट एक पॉलिप, एक टूट के भी गिर गया, जो पॉलिप जो बना पीछे में डायग्राम जो बताया आपको एक्सप्लेन किया, ये टूट के गिरा, ये कॉलोनी पूरी कॉलोनियल फॉर्म में बना लिया. ये एक डायग्राम दिखाई गई है इसमें कि बडिंग किस तरह से हो रही है. ये चंद रेफरेंसेस यहाँ इस्तेमाल हुए हैं इस लेक्चर के दौरान, इन तमाम रेफरेंसेस का बहुत बहुत शुक्रिया. इन रेफरेंसेस की मदद से लेक्चर बनाने में बहुत आसानी हुई. एक्नॉलेजमेंट के तौर पर रेफरेंसेस यहाँ दिए गए, इन तमाम रेफरेंसेस का बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो लेक्चर. द स्टूडेंट्स आर ऑलवेज वेलकम टू आस्क एनी क्वेश्चन, आई विल ट्राई टू आंसर ऑल द क्वेश्चन. थैंक्स, एक दफा दोबारा शुक्रिया. उम्मीद है ये लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा. इस लेक्चर से मुतालिक कोई भी सवाल हो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, इंशाल्लाह मैं तमाम सवाल के जवाब देने की कोशिश करूँगा. आइंदा एक और लेक्चर के साथ इंशाल्लाह हाजिर होंगे. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.